कोई सेट बराबर हो तो बलार बात करा कोई पड़ेगी 150 प्लस ट्रॉली मारते साहब 100 प्लस ट्रॉली मारते यार आराम से अब डंपर आपको तो दूसरा मांगो पड़ रहा है जैसे देखो तो ना पड़ेगा डंपर तो से मानो डंपर ऊंची रहे हो और इंद्रगढ़ से लाओगे तो इंद्रगढ़ से मानो अपने यहाँ से 28 किलोमीटर का थोड़ा सा है ना तो 28 किलोमीटर का ज़्यादा नहीं है तो बजन के हिसाब से तो लोगों का है ना और फिर उज्जी करो आओ जी वो किसे नाम से आओ जी किसे नाम अगर डंपर में 12 ट्रॉली आओ 12 ट्रॉली ले जाओ 12 ट्रॉली आती है इसका बड़ा चला अबे गिरा नहीं रोड पे मेरा इधर डंपर की मार दी डंपर में से ये ऐसे मान लो 6 ट्रॉली हो ना ये आप मान लो जैसे मेरा 1200 की हुआ यहाँ से कई किलोमीटर पड़ता है यहाँ से तो नहीं थे 4 किलोमीटर तो मंडी मोड़ पे थे हाँ 5 किलोमीटर वहाँ पड़ता है यहाँ से मंडी नाल की फंडा लाग गया बाजू तो नहीं थे क्या ट्रोली मार ले डंपर मोड़ देखो तुम्हारे ट्रॉली वाला घंटा लगा बड़ू वाले तो अगर तुम लंबा किलोमीटर पड़ गए बहुत सारी जगह भाई एक घंटों लगा